हाय दोस्तों, मैं जॉन बोल रहा हूँ। आप देख रहे हैं मिस्टर जोहन ऑफिशियल चैनल। और इस बार मैं आप लोग को ब्यूटी नेचर के बारे में दिखाना चाहता हूँ। तो चलिए आज का वीडियो में मज़ा लेते हैं। और कौन सा पिक्चर आप लोग को अच्छा लगता है नीचे नीचे कमेंट पर आप लोग बताइएगा। और जो भाई भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ जाकर सब्सक्राइब करें और ऑल का बटन दबाएं। थैंक यू वेरी मच। चलिए अब देखते हैं। बाय।